वैज्ञानिक समुद्र के अंदर पानी के नीचे माइक्रोफोन्स से ध्वनियां रिकॉर्ड कर रहे थे। अचानक एक अजीब, बेहद शक्तिशाली ध्वनि का पता चला। यह ध्वनि इतनी तेज थी कि हजारों किलोमीटर दूर तक रिकॉर्ड हुई। इसे नाम दिया गया ब्लूप साउंड। ध्वनि का पैटर्न किसी जात जहाज, पनडुब्बी या भूकंप जैसा नहीं था। कुछ वैज्ञानिकों ने सुझाव दिया कि यह बर्फ के हिलने का परिणाम हो सकता है, लेकिन उस समय कुछ लोगों ने एक और सिद्धांत दिया। क्या यह किसी अज्ञात समुद्री प्राणी की ध्वनि थी? क्योंकि अगर यह किसी जानवर की ध्वनि होती तो वह प्राणी जात व्हेल्स से भी काफी बड़ा होता। गहरा समुद्र पहले से ही पृथ्वी का सबसे कम खोजा गया हिस्सा है। हम अंतरिक्ष के बारे में ज्यादा जानते हैं गहरे समुद्र की तुलना में, इसलिए ऐसे अकथनीय ध्वनियां और भी रहस्यमयी लगती हैं। बाद में वैज्ञानिकों ने समझाया कि यह संभवतः बर्फ टूटने की ध्वनि थी, लेकिन बहस आज भी मौजूद है।